गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सब कैसे हैं। आपके भाई का नाम है डॉक्टर रामेश्वर यादव। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ही पावरफुल होने वाला है दोस्तों आज का टॉपिक है सूखी खांसी की सबसे बेहतरीन दवाइयाँ। दोस्तों सूखी खांसी की सबसे बेहतरीन दवाइयों में पहला दवा है कोडी स्टार डीएक्स सिरप। कोडी स्टार डीएक्स सिरप यह एक शुगर फ्री कॉम्बिनेशन वाली दवा होती है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक हो गया, आंखों से पानी आ गया, गले में इरिटेशन हो गया, छींक आना, इन सभी लक्षणों से, एलर्जी के लक्षणों से राहत प्रदान करती है। देन नेक्स्ट सिरप है दोस्त एस्कोरिल डी प्लस सिरप। एस्कोरिल डी प्लस सिरप यह भी एक कॉम्बिनेशन वाली दवा होती है जो सूखी खांसी के लिए बेहतरीन दवा होती है। यह भी एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना, गले में इरिटेशन से राहत प्रदान करती है। देन नेक्स्ट सिरप है दोस्त जेडेक्स खांसी सिरप। जेडेक्स खांसी सिरप भी एक कॉम्बिनेशन वाली दवा होती है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह भी एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी आना, जकड़न, गले में इरिटेशन से, इन सभी एलर्जी के लक्षणों से राहत प्रदान करती है। देन नेक्स्ट सिरप है दोस्त अस्थाकाइन डीएक्स सिरप। अस्थाकाइन डीएक्स सिरप यह भी एक कॉम्बिनेशन वाली दवा होती है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह भी एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक बहना हो गया, आंखों से पानी आना हो गया, बार बार छींक आना, गले में इरिटेशन है, जलन से राहत प्रदान करती है। इसी के साथ थैंक यू दोस्तों।